यूट्यूब पर मौजूद नाज़रीन, आपको हमारे हर्बल एंड इस्लामिक सेंटर की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक है हिचकी के मतलब। हिचकी क्या है, इसका इलाज क्या है, ये क्यों पैदा हो जाती है, इसकी वजह क्या है। तो मैं आपको बताता हूँ हिचकी क्यों पैदा हो जाती है। जिस तरह फेफड़े एक मूजी मर्ज को खारिज करने के लिए, रफा करने के लिए हरकत करते हैं जिसका नाम खांसी है, इसी तरह फमे मैदा की हरकत का नाम हिचकी है। ज़्यादा मसाला जात वाली चीज़ों का इस्तेमाल करने से हिचकी पैदा होती है। अगर जिगर काम सही तरह ना करे तब भी हिचकी पैदा होती है। अगर मैदा में वर्म पैदा हो जाए, इन्फेक्शन पैदा हो जाए, तब भी हिचकी पैदा होती है। बदहजमी हो जाए, गैस बन जाए, गैस का प्रॉब्लम हो, एसिडिटी पैदा हो, तब भी हिचकी पैदा होती है। ज़्यादा देर से हज़म होने वाली चीज़ें जो देर से हज़म होती हैं, उनका ज़्यादा इस्तेमाल करने से हिचकी पैदा होती है। इसका इलाज मैं आपको बताता हूँ। आपने इसका इलाज कैसे करना है। पंसारी से आपने 3 चीज़ें लेनी है। सत पुदीना आपने लेना है, सत कपूर लेना है और सत अजवाइन आपने लेना है। इन तीनों चीज़ों को मिक्स कर लें। एक ही वज़न आपने लेना है, 20-20 ग्राम ले लें। इन तीनों को मिक्स कर लें, एक शीशी में डालकर धूप में थोड़ी देर के लिए छोड़ दें, तो ये एक तेल सा बन जाएगा। इस तेल को आपने चीनी के ऊपर डालकर, 1 चम्मच आपने चीनी लेनी है, 5 कतरे आपने उसके ऊपर डालकर सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करनी है। ये चीनी आपने चूस कर लेनी है। इंशाअल्लाह फौरन हिचकी ख़त्म हो जाएगी। हुक्मा हजरात जानते हैं, इसका नाम अमृत धारा है। ये बहुत ही आसानी से बन सकता है और इंशाअल्लाह फौरन हिचकी रुक जाएगी। अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी है, इसे लाइक भी करें, शेयर भी करें और कमेंट्स में अपनी राय भी पेश करें। हमारी नई वीडियो तक हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।